हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब। आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज या सेट कैसे कर सकते हैं। तो इसी वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो की पूरी जानकारी के लिए वीडियो लास्ट ज़रूर देखना है। बहुत सिंपल स्टेप हैं जो आपको देखनी है, फॉलो करनी है। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नोटिफिकेशन रिंगटोन चेंज या सेट करने के लिए सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग को ऑन करेंगे। सेटिंग ऑन करने के बाद में हाथ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है साउंड का। आपको साउंड पे क्लिक करना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है नोटिफिकेशन रिंगटोन का। नोटिफिकेशन रिंगटोन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको जो भी रिंगटोन सेट करनी है आप यहाँ पे इस तरह से सेट कर सकते हैं। बहुत सिंपल है। इसी के अकॉर्डिंग आप अपने फ़ोन में नोटिफिकेशन साउंड चेंज या सेट कर सकते हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।